कौन दयालु होगा शंकर जी जैसा? आप आश्चर्य करेंगे, भोले बाबा इतने दयालु, इतने दयालु। बोले क्यों? बोले जल के चढ़ाए से जमलोक से उबार लेते। क्या कह रहे हैं? बस सुबह जल्दी उठो, स्नान करो, एक लोटिया जल भर के चढ़ा दो, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, प्रसन्न हो गए। जल के चढ़ाए से यमलोक से उबार लेते। कोई केवल एक लोटा भर के जल चढ़ा दे, भगवान शंकर इतने प्रसन्न हो जाते, प्रभु यमलोक जा ही नहीं सकते। और भोले बाबा से कहा और क्या कर सकते हैं? बोले जल के चढ़ाए से जमलोक से उबार ले, चंदन के चढ़ाए से चक्रवर्ती कर देते हैं, चावल के चढ़ाए से बख्श देत तीनों लोग, और बील के चढ़ाए से निज संग कर लेते हैं। हर हर करत ही हरत है क्लेश सब, और गाल के बजाय से निहाल कर देते हैं। कैसे भोले बाबा हैं? बोले लुटिया भर के जल चढ़ा दो, बोले यमलोक से मुक्त हो गए। और जल चढ़ा दिया, आप कुछ करें? बोले हाँ करो। बोले क्या? बोले थोड़ा चंदन और लगाओ, चंदन। फिर तो माता जी ने थोड़ा चंदन लिया और मस्तक पर जैसे ही त्रिपुंड बना दिया। तो भोले बाबा क्या कह रहे? बोले चंदन की चढ़ाई से चक्रवर्ती कर देते हैं, चक्रवर्ती का जैसा सुख है वो मैं भक्त को दे देता। कहा भोले बाबा और क्या कर सकते हैं? बोले चंदन लगा ही दिया, थोड़ी चावल और चढ़ा दो। फिर क्या करोगे? बोले चावल की चढ़ाई से बख्श दे तीनों लोग। चावल चढ़ा दो तो तीनों लोगों की संपत्ति देने का भी अधिकार रखते हैं भोले बाबा। बाबा और क्या? बोले सुनो, चावल चढ़ा दी, एक काम और करो। बोले क्या? बोले बील है, बील। बोले हाँ है। तो बोले बील के चढ़ाए से हम इतने खुश हो जाते, कोई बील और चढ़ा दे। बोले कितने? बोले बील के चढ़ाए से निज संग कर लेते। जिसने भोले बाबा को बील चढ़ा दिया, उसी समय भोले बाबा कहते हैं वो मुझसे दूर नहीं रहता, मैं उससे दूर नहीं रहता, दोनों अगल बगल ही चलते रहते। बील के चढ़ाए से निज संग कर लेते हैं। बोले बाबा और कुछ कृपा करो। बोले क्या? थोड़ी और करो। भगवान ने कहा कर देंगे। क्या? कष्ट बहुत है, थोड़े कष्ट दूर कर दो। हाँ कर देंगे। कैसे दूर करो? बोले हर हर कहत ही हरत है क्लेश सब। सब कुछ करके एक बार जोर से कह दो हर हर। और जैसे ही कहा हर हर महादेव, तो भोले बाबा कहते चिंता मत करो, सारे कष्ट अपने आप दूर हो जाएंगे। और बोलो। बोले बाबा से कहा और कुछ कर सकते हैं? कहा हाँ करो। बोले क्या? बोले थोड़े गाल और बजा दो। हैं? गाल बजा दो। बोले गाल क्या करते हो? बोले गाल के बजाय से निहाल कर देते हैं। पूजा करके किसी ने गाल और बजा दी। कैसे बजा? कैसे? इब्राहिमगंज वालों को सब पता है। गाल की बजाय से निहाल कर देते हैं। इतने शंकर जी कितने कृपालु हैं। जब ऐसे दीनहीन, ऐसे विप्र का कल्याण कर सकते हैं भैया, तो उनसे गए भी थे हम लोग नहीं है। जब गणिका को उतार दिया, जामिल को उतार दिया, हैं देवराज को उतार दिया, तो हमें भी तारेंगे। हम पर भी कृपा कर रहे हैं। कितनी कृपा।